देखो प्यारे बच्चों, यह है एक्सकेवेटर, जिसे हम हिंदी में खुदाई मशीन कहते हैं, जो मिट्टी खोदने का काम करती है। अब ये देखो प्यारे बच्चों, यह है बुलडोजर, जिसे हम हिंदी में बुलडोजर कहते हैं, जो जमीन को समतल करता है। अब ये देखो प्यारे बच्चों, यह है बैकहो लोडर, जिसे हम हिंदी में बैकहो लोडर कहते हैं, जो खोदने और उठाने दोनों काम करता है। अब ये देखो प्यारे बच्चों, यह है डंप ट्रक, जिसे हम हिंदी में डंप ट्रक कहते हैं, जो मिट्टी और रेत ढोता है। अब ये देखो प्यारे बच्चों, यह है कंक्रीट मिक्सर, जिसे हम हिंदी में कंक्रीट मिक्सर कहते हैं, जो सीमेंट मिलाता है। अब ये देखो प्यारे बच्चों, यह है क्रेन, जिसे हम हिंदी में क्रेन कहते हैं, जो भारी सामान उठाती है। अब ये देखो प्यारे बच्चों, यह है रोड रोलर, जिसे हम हिंदी में सड़क रोलर कहते हैं, जो सड़क को दबाकर समतल करता है। अब ये देखो प्यारे बच्चों, यह है ग्रेडर, जिसे हम हिंदी में ग्रेडर कहते हैं, जो सड़क को बराबर करता है। अब ये देखो प्यारे बच्चों, यह है स्किड स्टीयर लोडर, जिसे हम हिंदी में स्किड स्टीयर लोडर कहते हैं, जो छोटी जगह में काम करता है। अब ये देखो प्यारे बच्चों, यह है टावर क्रेन, जिसे हम हिंदी में टावर क्रेन कहते हैं, जो ऊंची इमारत बनाने में मदद करती है। अब ये देखो प्यारे बच्चों, यह है फोर्कलिफ्ट, जिसे हम हिंदी में फोर्कलिफ्ट कहते हैं, जो सामान उठाकर इधर उधर रखता है। अब ये देखो प्यारे बच्चों, यह है एस्फाल्ट पेवर, जिसे हम हिंदी में डामर बिछाने वाली मशीन कहते हैं, जो सड़क बनाती है। अब ये देखो बच्चों, यह है ट्रेंच डिगर, जिसे हम हिंदी में खाई खोदने वाली मशीन कहते हैं, जो पाइप और केबल के लिए खाई खोदती है। अब ये देखो बच्चों, यह है क्रॉलर लोडर, जिसे हम हिंदी में क्रॉलर लोडर कहते हैं, जो कठिन जमीन पर भी सामान उठाने का काम करता है। अब ये देखो बच्चों, ये है टेली हैंडलर, जिसे हम हिंदी में टेली हैंडलर कहते हैं, जो ऊंचाई पर सामान पहुंचाने का काम करता है। अब ये देखो बच्चों, यह है ड्रिलिंग मशीन, जिसे हम हिंदी में ड्रिलिंग मशीन कहते हैं, जो जमीन में गहरे छेद करने के काम आती है।